90% लोगों को ये बात बिल्कुल नहीं पता होती। जब हम स्नीज़ करते हैं, छींकते हैं, उस वक्त हमारा दिल 1 सेकंड के लिए स्टॉप सा हो जाता है। इसीलिए डॉक्टर्स इसे एक टाइप का मिनी हेड रीसेट भी कहते हैं। और सबसे शॉकिंग बात, स्नीज़ करते वक्त आँखें खुली ही नहीं रह सकती, बॉडी खुद उसे प्रोटेक्ट कर लेती है। अब बताइए, क्या आपको पहले से ये फैक्ट पता था? कमेंट में येस और नो लिखिए और ऐसे ही हिडन फैक्ट्स के लिए फॉलो करना मत भूलिएगा।